सभी दोस्तों को नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल जी। प्रदीप सुदकण की ओर से आज का वीडियो लेके आए हैं गांव डोला, जिला जींद, कुलदीप भाई के फार्म से जी। काफ़ी अच्छी क्वालिटी की जोटियां हैं, वो हर बार आपको दिखाने का काम करते हैं। और इस फार्म से जी काफ़ी अच्छे अच्छे बड़े बड़े ऑर्डर की जोटियां देखने को मिली हैं। तो लगातार काम करने वाला भाई है कुलदीप डोला भाई, किसी परिचय के मोहताज नहीं है। तो भाई पूरी जानकारी है वो कुलदीप भाई से लेंगे। कुलदीप भाई राम राम। राम राम भाई प्रदीप। और भाई ठीक है? हाँ बहुत बढ़िया भाई। एक बार जो अपने दर्शक भाई देख पा रहे हैं उनको राम राम करें। राम राम भाई सारे भाई ने। और भाई कुलदीप काम ठीक चल रहा है? हाँ बढ़िया प्रदीप भाई। तो कुलदीप भाई एक बार जो अपना एड्रेस है दोबारा फिर से बताओ भाई। भाई नाम कुलदीप है, गांव डोला, जिला जींद, हरियाणा। तो भाई आज के वीडियो में कितनी दिखाओगे? दिखा प्रदीप 3-4 जोटी। 3-4 जोटी दिखाओगे। तो भाई कई दिन बाद वीडियो आ रही है अपनी आज। प्रदीप वैसे सेल हो जाएंगे भाई, साथ खेत में सेल हो जाए। सेल हो जाएंगे भाई। आज भी बस थोड़ा टाइम सा कड़े करे नहीं जोटी, तो वही बात है बिकी खड़ी है। अच्छा, थोड़ा कई दिन तो मतलब वो गात वीडियो मांगे आपको नॉलेज बना दूं मैं। गात वीडियो मांगे भाई का। चलो भाई 3 जोटियां हैं, बढ़िया आ रही है प्रदीप, दिखाई दे हम। अच्छा, तो भाई लगभग मैंने 2 साल हो गए अपनी वीडियो बनाते हुए, मतलब क्वालिटी तो सारी बढ़िया ही है। बढ़िया है प्रदीप, सारी जोटी तो बढ़िया मेरे हिसाब से तो डाउन नहीं आई भाई कभी भी। लेकिन नीचे की बड़े मिले प्रदीप, थोड़ी हाइट की तो छोटी बड़ी आंदी रहा है। हाँ हाइट तो भाई हाइट ज्यादा लेकर राजू को नहीं प्रदीप, ज्यादा लंबी। और अपना फार्म बढ़िया साइज है प्रदीप, ये माड़ा को नहीं। हाँ तो भाई यह पहले नंबर वाली अपनी यह प्रदीप 4 दांत है, फर्स्ट टाइम मेरी जोटी है भाई। 4 दांत भाई, फर्स्ट टाइमर जोटी है। और क्वालिटी देखो यार प्रदीप, किसी टाइम बच्चा दे दे, 2 दिन में दो, आज दो कल दो। अच्छा ब्यात पूरा हो गया है? हाँ ब्यात पूरा बता। 4 दांत फर्स्ट टाइमर जोटी भाई, कल ही अपने पास आई है प्रदीप। अच्छा कल ही अपने पास में आई है। गाड़ी गुड्डी में आएगा पशु थोड़ा हुआ है। हाँ भाई 1-2 दिन पहले ही बच्चा दे देगा गाड़ी का हिसाब था। तो भाई क्वालिटी वो एक बार देखें भाई, बिल्कुल जी जो स्किन की क्वालिटी है बहुत जबरदस्त। और ये देखें पीठ पुट्ठे की जो क्वालिटी है, ताजी ताजी कटिंग होना है, वही प्रदीप। हाँ इसकी भी ताजी कटिंग हुई है। और भाई कटिंग का भी काम साथ के साथ में चल रहा है जी, वो भी आपको दिखा देंगे। ये देखो भाई जो अडर की क्वालिटी है वो देखो भाई जी, बहुत बढ़िया थनों का स्पेस है। और साइज ये देखो, खोले एक बार कुलदीप भाई। और आगे से भाई फेस की क्वालिटी देखें एक बार। 4 दांत फर्स्ट टाइम मरदोटी भाई। 4 दांत प्रदीप भाई, तो टोटल 3 हाज। हाँ 3 है प्रदीप। ठीक है, ये देखें भाई, चला के आपको दिखाएंगे बिल्कुल। और प्योर जेड ब्लैक है भाई। हाँ प्योर है भाई। हाँ प्योर जेड ब्लैक है। मिला है प्रदीप 15-20 व्हाइट बाल। अब नीचे थोड़े नीचे हैं भाई, 2-4 मतलब बाल थोड़े हैं, 15-20 होंगे ज्यादा। हाँ बस गिनती के 15-20 जीते पे 4 बाल बोलते हैं भाई। ऑर्डर देखो जी भाई, बिल्कुल 4x4 ऑर्डर जोटी का जी। और भाई ब्यात पूरा हो गया है। थोड़ा नहीं पांदा भाई, सब खर की जोटी का। खर की जोटी का है। और स्पेस भी इतना बढ़िया भाई, थोड़ा में भाई स्पेस और थन का साइज। और प्रदीप कलर देख जोटी का बहुत बढ़िया। ये कटिंग होने के बाद भी प्रदीप लाल नहीं है शरीर पे। हाँ, अभी कटिंग हुई है, अभी हुई है बस। अच्छा ये देखो भाई, ज्यादातर देखो भाई पशु कटिंग होने के बाद में लाल निकल जाए कुलदीप। हाँ निकट जाए प्रदीप। हाँ पशु कई बार, लेकिन भाई बिल्कुल शाह काला रंग है, जो बोलेगा ना भाई नहीं शाह काला वो रंग। और बारीक की देखो प्रदीप कितनी जोटी में चमड़ी देखो भाई, ये देखो। और आगे से देखिए भाई जो सींगों की क्वालिटी है। और ले कुलदीप भाई, ये देखें जी भाई जो फेस क्वालिटी वो देखें। और अडर क्वालिटी भाई बिल्कुल शानदार। कितने दूध की जोटी कुलदीप भाई, क्या अनुमान अपना? भाई साहब देखो जोटी 15 किलो दूध। 15 किलो दूध दे दे जोटी, दे देगी भाई। अडर का अंतर बहुत बढ़िया है देखो। तो भाई अडर क्वालिटी से आइडिया आप भी लगा सकते हैं, 15 किलो दूध की उम्मीद है जी। और देखो बिल्कुल क्वालिटी वाइज भी काफ़ी बढ़िया है। बांध ले कुलदीप। कुलदीप भाई फिलहाल आज का रेट क्या होगा इसका? प्रदीप रेट तो मौका कराएं भाई साहब। अच्छा हाँ, एक बंदा सा थोड़ा अपना जिक्र चल रहा है तो ठीक है। अच्छा हाँ तो भाई प्रदीप इसी जोटी तना बेरा यार, बहुत टॉप जोटी तो बढ़िया है। फिर वीडियो वाले भाई नु कह दे कोई बात नहीं भाई साहब, जिस चीज लेने प्रदीप वो तो लेगा। नीले तो लेगा, फिर मजा है रेट में। कहीं भी जैसे उठा ले प्रदीप जोटी थी बाकी तो देखो भाई चीज़ तो बढ़िया है, कोई बात है, वो दिखने लग रही कैमरे पे साफ साफ है। तो भाई इसका रेट मौके पे होगा। रेट मौका करें प्रदीप। दूसरी प्रदीप दूसरे ब्याह की जोटी है, ये दूसरे ब्याह की जोटी है, ये भी ब्याह होगी प्रदीप। ये भी आने वाली है। हाँ मीडियम साइज की थोड़ी, लेकिन नीचे वाला देखो प्रदीप, थाने की लोटी की स्पाइस कद काठी मीडियम है, हाइट थोड़ी कम है भाई साहब, चौड़ी चौड़ी बहुत है। खोल लो एक बार भाई, तो भाई पूरी आपको प्रॉपर दिखा देंगे जी। ये देखो आप, चौड़ाई तो बढ़िया है, हाइट मध्यम सी है। हाइट मध्यम है प्रदीप भाई। हाँ ये देखो आप क्वालिटी देखो जिसकी भी, और काफ़ी बढ़िया है भाई बिल्कुल। ये देखो तो लंबाई हाइट एक बार अच्छे से दिखा दें भाइयों को। और अडर क्वालिटी चेक करें जी एक बार, ये देखें भाई, ये देखो थन वगैरह का जो साइज है, अडर की जो क्वालिटी है
वो चेक करें जी, ये देखें भाई। तो कुलदीप भाई का लगातार ही क्वालिटी का काम है भाई। और सारे जो भैंस की चलाई रोटी है दूसरे ब्यांत की। हाँ लोटी देखो प्रदीप कितनी है, चुड़ाई बहुत है। आज जो आई है प्रदीप, आज ये फार्म है। हाँ ये देखो भाई क्वालिटी जो आप देख पा रहे हैं, थन वगैरह भाई बिल्कुल बढ़िया है। और कितना टाइम बाकी इसका? प्रदीप ले भी गए 1-2 दिन, तो 1-2 दिन तैयार और है बिल्कुल भैंस, तो कोई दिक्कत अच्छा, नहीं। तो भाई 1-2 दिन का और टाइम ले लेगी जी। और ये जोटी भाई कितना के उम्मीद मान कर ले रखी है? प्रदीप दूध देगी 17-18 किलो, 17-18 किलो की पक्का देगी प्रदीप। अच्छा, तो भाई 17-18 किलो की उम्मीद है भाई को। और क्वालिटी से आप भी आइडिया लगा सकते हैं भाई, जो अडर क्वालिटी है वो देखें बिल्कुल ऊपर तक है। प्रदीप देखिए बड़ी ली पड़ी है भाई। हाँ ले भी 1-2 दिन और भैंस और ले लेगी, ले ले प्रदीप। ये देखो जी। तो भाई दूध की काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें हैं। अरे उठन तो प्रदीप दूध डाला है भाई। हाँ अडर भी भाई पूरा ऊपर तक, ये देखो पूरा प्रदीप सांचा लक्का है, ये ये लेके सांचा लंबाई देगा डर कितने भाई। ये देखें आगे से। और भाई स्पेस वगैरह जो है कुलदीप भाई इसका रेट? प्रदीप रेट तो 1,55,000 रुपये भाई। 1,55,000 रुपये भाई। सेकंड टाइमर जोटी है, 1,55,000 रुपये भाई। बहुत शानदार क्वालिटी है जो देख पा रहे हैं सफाई जोटी में, बिल्कुल बढ़िया। और ऑर्डर देखो जी उतना ही लाजवाब, ये देखें। और चौड़ाई जो पुट्ठे की पीठ की वो आप देखें जी। 1,55,000 रुपये दूसरे नंबर वाली जोटी का जी रेट है भाई। और तीसरे नंबर वाली भाई जी, तीसरे नंबर वाली जो जोटी है वो देखो जी। और भाई जो भी भाई क्वालिटी दिखाते हैं जी, बिल्कुल शानदार क्वालिटी की जोटियाँ ही भाई हमेशा लेकर के आते हैं। ये देखें भाई जो फेस की क्वालिटी है, अच्छी क्वालिटी का सींग है जोटी का जी। और शायद मेरे हिसाब से ये भी फर्स्ट टाइमर जोटी है, वो डिटेल भाई से लेंगे। ये देखिए गर्दन की लंबाई है वो आप चेक करें जी। कुलदीप भाई डिटेल क्या इसकी? पहले भी आंत की प्रदीप, फर्स्ट टाइमर जोटी है। हाँ ये देखो भाई। और अडर क्वालिटी देखो जी, बहुत ही शानदार। ये देखें आप, चलाओ लंबी चलाओ एक बार। ये देखें नीचे की काफ़ी बढ़िया है, स्पेस वगैरह आप देखें। तो भाई डिटेल क्या है इसकी? फर्स्ट टाइमर प्रदीप 3 दिन की आई है। 3 दिन की भी आई है। 8-9 लीटर दूध है भाई। 8 से 9 रोटी में 8-9 लीटर दूध है प्रदीप। अच्छा नहीं बोलते नहीं खरकी रोटी तेन दूध काट दी को नहीं। हाँ क्वालिटी काट दे भाई। रोको एक बार भाई जी। तो भाई 3 दिन की ब्याह में 8 से 9 लीटर दूध तैयार है। और थनों में जो स्पेस है वो आप देख पाएंगे यहाँ से, ये देखिए प्रदीप। टाइम देख ले कितना है, दोपहर है हाँ, आधा टाइम भी नहीं, सवेरे 5 बजे जो आई है प्रदीप। बहुत बड़े बड़का होगी बाई बुई सारी दिखा दे छोटी का। ये देखो स्पेस दिखा दे प्रदीप कितना। चलो एक बार थोड़ा थोड़ा ये देखें स्पेस वगैरह थोड़ों में आप देख ही पा रहे हैं भाई। और 8 से 9 किलो दूध भाई तैयार कर लिया है प्रदीप। ये लगा लो खींच से खाली होती है प्रदीप। बच्चा अंदर बंदा नीचे कटड़ा है, नीचे कटड़ा है मेल काफ। दांत वगैरह चक्कर भाई कितने? 4 दांत है प्रदीप। 4 दांत भाई, बिल्कुल ताज़ा भाई। 8-9 किलो से खाली होकर चली है। हाइट भी बढ़िया। और जो भाई ब्रिड करैक्टर है वो भी आप जोटी में देख पाओगे जी। लंबी गर्दन बिल्कुल, और उतना ही बढ़िया देखो जी जो ऑर्डर है, थनों का स्पेस है वो भी काफ़ी बढ़िया। ये देखो कुलदीप भाई कितना के दूध निकाल देगी जोटी? प्रदीप दूध देगी जोटी 14 किलो, फालतू वेसन दे दियो, कम नहीं रहे। 14 किलो दूध निकाल देगी। ये देखो भाई जो क्वालिटी है, 14 किलो की जो उम्मीद है भाई को जी। और 8-9 किलो से खाली होकर चली है, तो भाई फिर इतना दूध तो जोटी को निकालना भी चाहिए। लंबाई ऊंचाई दिखा दे प्रदीप कितनी? फुल है भाई इसकी, तो फुल है। वो मीडियम में बोल देते हैं भाई, मध्यम हो तो मध्यम भाई। बहुत ज़्यादा फुल हाइट की जोटी है जी। और देखो आगे से बिल्कुल पतला लंबा फेस। और दार चौई भाई इसकी कुलदीप है, बहुत टॉप की है भाई साहब। अच्छा उतनी बढ़िया चौई है। हाँ बहुत नीचे मेल काफ है, अंडे से बाकी है प्रदीप। हाँ मेल काफ है भाई। रोक ले भाई जी। तो भाई मेल काफ कटड़ा इसके नीचे है जी। और आगे से भी जो स्पेस है वो आप देख सकते हैं। देखें कुलदीप भाई रेट बताओ इसका? प्रदीप रेट मौका कराएं भाई साहब इसका। इसका जोटी का बात से चल रही भाई गल है। अच्छा जो सी जोटी का प्रदीप रेट कर दिया भाई। ये प्रदीप ने मेरा पर्दा काम है थोड़ा भाई साहब। चलो भाई वो तो सही बात है, वो तो बात मान गए हम। चलो भाई पर्दे में थोड़ा व्यापार का काम हुआ है, तो भाई वो चीज़ें देखो करनी पड़ती हैं थोड़ी। तो माफ़ी चाहेंगे भाई इसके रेट के लिए भी। तो कॉल कर सकते हैं भाई, कॉल कर लियो भाई साहब। जो नहीं सौदा यहाँ पे दे दें, कोई दिक्कत नहीं। जितना भी होगा प्रदीप क्वालिटी देकर रेट जायज होगा भाई साहब। अच्छा कोई नहीं तो नहीं होगा भाई प्रदीप ना जायज मामला प्रदीप। अपनी एक मैच कौन बिका भाई? हाँ वो तो है भाई कुलदीप, काफ़ी सारे पैसे ले जाओ साइड। डेली मैच बेचता हूँ प्रदीप, 2-3 रोज की मैच बिका है। तो भाई काफ़ी अच्छी सेल परचेज का भाई का जो काम है। और जोटी देखो जी काफ़ी अच्छी है भाई। रेट के लिए कॉल कर सकते हैं। लगातार जो स्क्रीन के ऊपर आप नंबर देख पा रहे हैं भाई कुलदीप भाई का, उस पर कॉल करो, उस पर कॉल करें। सभी भाई को राम राम जी। ठीक कुलदीप भाई, राम राम। ठीक है भाई साहब, राम राम किसान भाई और राम राम। तो जी आज आपके लिए लेकर के आए हैं एक बहुत ही शानदार और आपके काम का प्रोडक्ट, PCS XP मैजिक वेट कंपनी का प्रोडक्ट है जी। ब्याने से पहले पशु में और ब्याने के बाद और ब्याने के दौरान भाई जितनी भी समस्या आती है, जैसे फूल दिखाना, पीछा दिखाना, जेर का अच्छे से ना डालना,
तो ये सभी समस्याओं में काम करेगा भाई। कितना देना है, कितने दिन पहले खिलाना है, पूरी जानकारी के लिए आप कॉल कर सकते हैं भाई। स्क्रीन के नीचे लगातार इनका नंबर है।